students, welcome to DIMT YouTube channel. So students, this is a lecture of Strategic Human Resource Management, that is SHRM for MBA fourth semester, that is second year. So students, जिन लोगों के पास भी HR specialization है, उनको fourth semester में there are two HR subjects, that is SHRM and ISHRM. So we are discussing about SHRM for this Strategic Human Resource Management. इसको स्टार्ट करने से पहले मैं सिर्फ इतना बताऊं, पूछना चाहती हूँ आपसे कि आप लोगों ने सबने एचआरएम पढ़ा है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट आपने पढ़ा है, तो आई थिंक आपको आइडिया है व्हाट इज एचआरएम. तो आज हम एचआरएम को रिलेट करेंगे स्ट्रेटेजिक एचआरएम से, दैट इज स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. सो व्हाट इज स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, इट इज इसका कॉन्सेप्ट दे रखा है. एसएचआरएम इज एन अप्रोच ऑफ डिसीजन मेकिंग relating to the organizational objectives, connecting people rather than employees who are essential to implementing the business strategy of the organization. So SHRM, it is an approach regarding the decision making of an organizational objective. So it is a approach which is totally works on the decision making process of the organization, which is based on the objectives of an organization. So in this we are connecting people, हम employees की जगह सभी तरीके के peoples को यहाँ पे connect करते हैं जो कि बहुत important persons हैं for the particular organizational business strategy. तो यहाँ पे particular ये नहीं है कि सारे employees को connect करना है, that is the strategy to connect the most essential or important peoples which are very much important for making or for doing the work for regarding the business strategy of an organization. So this is strategic human resource management. All the same time, SHRM sets up a rapid connecting HRM with strategic management, while SHRM aims to clarify the whole course of action that the organization would like to accomplish its objective by concerned people. तो indirectly बात यहाँ पर यही कही जा रही है कि SHRM में हमें ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट तो कर ही रहे, साथ ही साथ हम उसको स्ट्रेटेजिक वे में कर रहे हैं. तो यहाँ पर हम स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करने के लिए SHRM मेनली फोकस करता है, या उसका मेन एम है कि वो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स को अकम्प्लिश कराने के लिए या अचीव करने के लिए जितने भी उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए कंसर्न पीपल्स है उन सबसे वो वर्क लेता है. राइट्स के अकॉर्डिंग एडेड दैट अ कंपोनेंट ऑफ द स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट SHRM वुड कंसीडर टू हैंडलिंग विद ऑल पीपल लिंक्ड with the business for long term and integrate inclusive issues of the organization structure. So right now we have written strategic management ke bare mein ki SHRM kya hai, it is basically considered to handle the people, handling with all people linked with business. जितने भी people business के regarding linked हैं, उन सब के साथ हम particular objective को achieve करने की बात कर रहे हैं. And it is based mostly a long term process. And basically जो यहाँ पर issues हैं जिनके ऊपर ज्यादा ध्यान दिया जाता है, और that is organizational structure, its culture, its managerial effectiveness, performances, resources, as well as changes of management that deals with HR actions applied to support the competitive strategy of the organization. तो यहाँ पर फिर से हमने SHRM को ही क्लियर किया है. राइट ने भी यही बोला है कि SHRM बेसिकली उन पीपल से कंसर्न है जो एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए एसेंशियल है. और साथ ही साथ यहाँ पर उन्होंने बताया कि यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, उसका कल्चर, मैनेजरियल इफेक्टिवनेस एक्सेट्रा, इस तरीके के इश्यूज के ऊपर फोकस किया जाता है. Then SHRM is a means and approach of supporting the management of HR connecting with the strategic context of business, while it aims to endow with an intellect of directing and disorderly environment of organization towards an ordered and coherent way adopting effectual actions and policies. So yahan par uske concept ko baar baar clear karne ke liye different views diye hain, ek backer and visited ka bhi view hai. So this is the approach regarding or concept regarding SHRM. To ab hum aage isme padhenge ki strategic human resource management ka characteristics kya hai. अभी हमने उसका ब्रीफ में स्टेप कॉन्सेप्ट क्लियर किया है, अब हम उसका इंट्रोडक्शन, कैरेक्टरिस्टिक्स एंड स्कोप पढ़ेंगे ऑफ SHRM. सो वी विल मूव विद दिस. दीज आर सम ऑफ स्ट्रेटेजी, आपको मैंने ऑलरेडी इसका मीनिंग बताया. अभी स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट क्या है, द टर्म स्ट्रेटेजी इज वाइडली यूज्ड इन एंड प्रीसपोज इंपॉर्टेंस
In the world of Oxford Concise Dictionary, strategic means general shape. मैंने आप लोगों ने और अच्छे से clear किया है कि strategy का मतलब क्या? That is general shape. The strategy is associated with long term decisions. ये मैं अभी आपको already discuss कर चुकी हूँ कि strategy या ऐसे challenge भी is regarding with the long term decisions of an organization. The original literary meaning of strategy is the art and science of directing military forces. ऑर्गेनाइजेशन आउटसाइड एनवायरनमेंट भी आपने कैसे स्पॉट एनालिसिस भी पढ़ा हुआ है. स्पॉट एनालिसिस क्या है? स्ट्रेंथ्स, वीकनेस, अपॉर्चुनिटीज, थ्रेट्स. तो यहाँ पर हम स्वॉट एनालिसिस की दो के ओ एन टी की बात कर रहे हैं, दैट इज अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स. तो जब भी आउटसाइड एनवायरनमेंट की बात होती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के रिगार्डिंग, तो आउटसाइड एनवायरनमेंट दोनों चीजें प्रेजेंट करता है, अपॉर्चुनिटीज फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन एंड द थ्रेट्स टू द ऑर्गेनाइजेशन. तो किस फॉर्म में वो अपॉर्चुनिटीज या थ्रेट्स होंगे? जैसे लॉस, इकोनॉमिक कंडीशंस, सोशल एंड डेमोग्राफिक चेंज, डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल पॉलिटिकल फोर्सेज, टेक्नोलॉजी एंड सो ऑन. तो ये कुछ आउटसाइड एनवायरनमेंट इन्फ्लुएंसेस हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए. दिस इज द फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एसएचआरएम. देन द सेकंड कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एसएचआरएम इज द इंपैक्ट ऑफ कंपटीशन. तो कंपटीशन का क्या इंपैक्ट पड़ता है? द फोर्सेज ऑफ कंपटीशन इज अट्रैक्टिंग, रिवॉर्डिंग एंड यूजिंग एम्प्लॉइज हैव अ मेजर इफेक्ट ऑन कॉर्पोरेट ह्यूमन रिसोर्स. Forces play out in local, regional and national labor market. Labor market dynamics of wage rates and what is labor market? यहाँ पर हम impact of competition में labor market भी पढ़ते हैं. तो labor market क्या है? Yes, basically regarding हम इसके अंदर क्या study करते हैं? Regarding the wage rates of the labor, unemployment rates क्या है इस time, working conditions क्या मिल रही है labor को, benefits क्या दे रही है और उन्हें minimum wages क्या है, क्या provide किए जा रहे हैं as per legislation, competition, reputation all have impact on and are affected by SHRM decisions. So this is the second characteristic, impact of competition. थर्ड कैरेक्टरिस्टिक क्या है एसएचआरएम की? लॉन्ग रेंज फोकस. तो मैं पहले बता चुका हूँ, इट इज अ लॉन्ग टर्म डिसीजन मेकिंग प्रोजेक्ट. सो स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट शुड बी लॉन्ग रेंज फोकस कॉज दिस इज नॉट इजी टू चेंज अ स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स पॉलिसी. द थर्ड कैरेक्टरिस्टिक इज लॉन्ग रेंज फोकस. देन फोर्थ वन इज चॉइस एंड डिसीजन मेकिंग फोकस. तो फोर्थ है जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए स्ट्रेटेजी बनाती है और उन स्ट्रेटेजी को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर एक पॉइंट भी लिखा है, स्ट्रेटेजी कंसंट्रेट्स ऑन द क्वेश्चन. किस तरीके के क्वेश्चन पे स्ट्रेटेजी कंसंट्रेट की जाती है ऑर्गेनाइजेशन की? व्हाट शुड द ऑर्गेनाइजेशन डू एंड व्हाई. तो यहाँ पर यही क्वेश्चन है कि व्हाट शुड द ऑर्गेनाइजेशन डू एंड व्हाई, क्या ऑर्गेनाइजेशन करे और वो से क्यों करे. दिस इज द मेन चॉइस एंड डिसीजन मेकिंग फोकस एरिया ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. देन कंसिडरेशन ऑफ ऑल पर्सनल, पर्सनल मीन्स एम्प्लॉइज और वर्कर्स. एज स्ट्रेटेजिक अप्रोच टू ह्यूमन रिसोर्सेज इज कंसर्न विद ऑल द फर्म्स एंड एम्प्लॉइज. जितने भी हम स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स जो होती है, ये एसएचआरएम जो अप्रोच है, ये बेसिकली जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन एम्प्लॉइज है सब इसके कंसर्न है. Not just its army or operational personnel, traditionally human resource management focus on army employees. तो सभी पर ये focus करती है, चाहे वो किसी भी तरीके के employees हैं. This is the fifth characteristic. Then the other characteristic is integration with the corporate strategy. So human resource strategy adopted by a firm should be integrated with the firm's corporate strategy. तो जो भी हम strategy बना रहे हैं, it should be integrated with the strategy of the firm's corporate. Then there are some key features of SHRM. These 6 points are regarding the characteristics of strategic human resource management. Now we will discuss the features of SHRM that is almost the same and the other thing which we have to discuss is the approaches of the SHRM. अप्रोचेस क्या है स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की? नंबर वन, अटेम्प्ट्स टू लिंक ह्यूमन रिसोर्स एंड
एक्टिविटीज विद कॉम्पिटेंसी बेस्ड परफॉर्मेंस मेजर्स। तो यहाँ पे ये कोशिश की जाती है कि ह्यूमन रिसोर्स की जितनी भी एक्टिविटीज हैं हम उन्हें बेसिकली कॉम्पिटेटिव वे में एनालाइज करें एंड द एनालिसिस विल बी डन ऑन द बेसिस ऑफ परफॉर्मेंस। Then second approach is attempts to link human resource activities with business surplus or profit. Business surplus and profit se liye human resource activities ko link kare. So this is the approaches of SHR. Now what is the impact of globalization on HR? आप लोग को ऑलरेडी ये चीजें पता है, आपने इंटरनेशनल बिजनेस मैनेजमेंट में भी स्टडी किया है कि व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन, और हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं कि ग्लोबलाइजेशन का इम्पैक्ट क्या है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में। दिस इज ऑल्सो द टॉपिक इन योर यूनिट नंबर वन। देन व्हेन अ बिजनेस एक्सपेंड्स इट्स ऑपरेशन इनटू अदर कंट्रीज द इम्पैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट इज सिग्निफिकेंट। आप भी जानते हैं ग्लोबलाइजेशन भी से जगह से दूसरी जगह, एक देश से दूसरे देश में जब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपने बिजनेस के ऑपरेशंस को एक्सपैंड करती है किसी और कंट्री में, तो वहां पे बेसिकली जो ग्लोबलाइजेशन का इम्पैक्ट है वो किसी भी तरीके की ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट पे देखा जाता है। कंपनी नीड टू कंसीडर अ डाइवर्स रेंज ऑफ प्रैक्टिकल एडजस्टमेंट टू बी एबल टू हायर ट्रेन रिटेन एंड सपोर्ट द वर्कफोर्स। कंपनी को बेसिकली किन चीजों पे मेनली ध्यान देती है, प्रैक्टिकल एडजस्टमेंट करने में जैसे नए न्यू एम्प्लॉयज को हायर करना है, एम्प्लॉयज को ट्रेन करना है, एम्प्लॉयज को रिटेन करके रखना है, रिटेन मीन्स कि हमें दूसरी कंपनी में ना जाए, हमें किस तरीके से हम रोक के रख सके, देन और हम किस तरीके से सपोर्ट कर सके वर्क फोर्स को। देन विच ऑफन हैव वेरी कल्चरल आइडेंटिटीज, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट मस्ट अडैप्ट देयर थिंकिंग एंड प्रैक्टिसेस टू इंक्लूड कल्चरल डिफरेंसेस। ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट को इन चीजों पर भी ध्यान देना चाहिए, जब कोई ऑर्गेनाइजेशन ग्लोबलाइजेशन हो रही है तो दूसरी कंट्री के कल्चर सिस्टम लैंग्वेज या कल्चरल डिफरेंसेस हर तरीके की चीजें डिफरेंट होती हैं, तो इन सारी चीजों को भी किसी ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट को ध्यान में रखना चाहिए। फॉरेन रेगुलेशंस, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, ये सारी चीजें भी उस वहां पर होती हैं, उनके ऊपर फोकस करना चाहिए। अब इम्पैक्ट क्या है ग्लोबलाइजेशन का एचआरएम पर? पहला है ग्लोबलाइजेशन ऑफ ह्यूमन कैपिटल। सबसे पहला इम्पैक्ट जो ग्लोबलाइजेशन का ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट पर है उसमें फर्स्ट पॉइंट है ग्लोबलाइजेशन ऑफ ह्यूमन कैपिटल। Perhaps the greatest resource valuable to any company in the workforce acquires and retains. As company extends its base to a foreign shore, the impact of that globalization on HR procedures will extend to current workers and also to new employees. जब भी ग्लोबलाइजेशन बेस या ग्लोबल वर्क करने पे ऑर्गेनाइजेशन ज्यादा सोचती है या कुछ आगे एक्सपैंड करना चाहती है तो उन केसेस में बेसिकली ये सोचा जाता है कि किस तरीके की और वर्कफोर्स हमें रिक्वायर्ड है, किस तरीके के एम्प्लॉयज को हमें रिटेन करके रखने की जरूरत है। दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ एन एनी ऑर्गेनाइजेशन। अ कंपनीज एबिलिटी टू मूव इनटू न्यू मार्केट्स विल डिपेंड ऑन इट्स एबिलिटी टू फिल नीड्स विद स्किल्ड वर्कर्स। कोई भी कंपनी की एबिलिटी जो है न्यू मार्केट में बढ़ना चाहती है वो टोटली डिपेंड करती है कि उसके पास किस तरीके के स्किल्ड वर्कर्स हैं उस तरीके के काम को करने के लिए या नहीं है। इन सम सिचुएशंस लोकल वर्कर्स में मीट द क्राइटेरिया बट इन अदर सिचुएशंस दे आर विल बी मोर लुकिंग फॉर स्किल्ड एंड ऑलरेडी ट्रेन्ड एम्प्लॉयज। कुछ वर्क्स में तो ऐसा होता है ऑर्गेनाइजेशन को लोकली इस तरीके की स्किल्ड लेबर मिल जाती है और उनसे काम चल जाता है, बट कभी कभी ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है, उस केस में उन्हें स्पेशल या स्किल्ड या एक्सपर्ट पर्सन को उसके लिए बुलाना पड़ता है या जॉब पर रखना पड़ता है। तो डिपेंड्स ऑन द सिचुएशंस ऑफ द वर्क। तो ये पहला इम्पैक्ट है ग्लोबलाइजेशन का एचआर That is human capital. Then other one is corporate and cultural differences. दूसरा impact है corporate and cultural differences. Another significant impact of globalization on human resource development is the necessity to consider cultural differences. अब both in and out of the workplace. अब दूसरा जो important aspect है जिसके ऊपर ध्यान देने की जरूरत है globalization में, that is necessity of cultural differences. Cultural differences होंगे जब हम एक कंट्री से दूसरी कंट्री में वॉक कर रहे हैं, there is the difference of each and everything, even the living style, even the day and night, even all the things, even the languages. तो ये सारी चीजें भी हैं, even the belief system are also different. तो इन सारी चीजों के साथ भी ये चीजें आती हैं जब impact of globalization. Then next one is
cultural norms within a society affect the workforce and how workers view their job. तो cultural norms society को affect करते हैं, जिससे employees भी affect होते हैं, वो किस तरीके से अपनी job को view कर रहे हैं, किस तरीके से सोच रहे हैं, किस तरीके से काम कर रहे हैं, ये सारी चीजें वहां पर आती हैं. Some cultures may also have very more about gender roles, particularly concerning the role of women in leadership. While a female in a managerial position is not uncommon in American culture. तो American culture के बारे में बताया कि वहाँ पे managerial position पे female mostly मिलती है, that is an uncommon thing. The same may not hold true elsewhere. जरूरी नहीं है सब जगह उस तरीके से ही हो. So this is the thing. Then third point is employment and tax laws. Global expansion is also affected by varying tax and labor laws. तो global एक्सपेंशन जो है वो हर तरीके से इफेक्ट करता है ऑर्गेनाइजेशन को. तो देयर इज वन पॉइंट एंड दैट इज टैक्स एंड लेबर लॉज आर आल्सो इफेक्टेड एंड दिस इज द इंपैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन एचआर. सो एचआर डिपार्टमेंट नीड्स टू बी प्रिपेयर्ड टू डील विद डिफरेंट टैक्स रेट्स. तो डिफरेंट टैक्स रेट्स को हमें मीट करना होगा, उसके लिए भी हमें प्रिपेयर रहना होगा. एचआर डिपार्टमेंट को बेनिफिट रिक्वायरमेंट्स और लेबर एंड एनवायरमेंटल रेगुलेशन वी शुड कीप ऑल दीज थिंग्स इन द माइंड. So this is also the point. The HR manager must become experts in issues that not only pertain to their industry but keep current with issues and government policy. So HR manager को इस cases में tax laws के regarding current information होनी चाहिए, पूरी knowledge होनी चाहिए, इस तरीके की सारी चीजें में पता होना चाहिए अपनी industry के regarding. और करंट इश्यूज क्या है, करंट गवर्नमेंट पॉलिसीज क्या है विद इन द कंट्री इन विच द कंपनी नाउ ऑपरेट. जिस कंट्री में इस टाइम कंपनी ऑपरेट कर रही है उसकी ये सारी लीगल रिक्वायरमेंट्स, लीगल प्रोसीजर्स, गवर्नमेंट पॉलिसीज, ये सारी चीजें उन्हें प्रॉपरली उस ऑर्गेनाइजेशन के एचआर डिपार्टमेंट के एचआर मैनेजर को पता होना चाहिए. Then other point is long distance communication challenges. So ये भी एक impact है globalization का HR number. Long distance communication challenges. In small local business, HR manager can ask an employee to stop by HR office to sign a form. Discuss an issue. अब normally तो HR manager कोई form sign कराने से नहीं करा सकता है, रोक सकता है अपने staff को उनसे काम करा सकता है, but discuss an issue with their pay HR to handle or policy related issues. By managing employees over great distances and perhaps in several sites spread around the globe, or जब employees दूर distance पे work कर रहे हैं उस time पे HR department face a bigger challenge in communicating with their employees. तो इस केस में HR department को बहुत बड़ा चैलेंज है कि मतलब वो अपनी किस तरीके से employees से बात करें, किस तरीके से problem का solution ढूंढे, that is the communication challenge between them. Often they must rely on technology such as email, conference calling to relay information, thereby eliminating some of the more direct human elements of interaction. इसके अलावा वो जितना भी मोड, जो भी मोड्स हैं उन सबको यूज करते हैं, ईमेल को, इसके अलावा कॉन्फ्रेंस कॉलिंग हो एंड एक्सेट्रा. Offices are also open during different points in the 24-hour workday so that any simple issues may take more time to resolve. तो कभी कभी दूर की वजह से सिंपल इश्यूज को भी रिसॉल्व करने के लिए बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है. सो दीज आर सम ऑफ द इम्पैक्ट्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन एचआर. सो दिस इज ऑल फॉर टुडे. टुडे वी हैव डिस्कस्ड अबाउट व्हाट द कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, देन द मीनिंग, इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स, इट्स अप्रोचेस. दीज वी हैव डिस्कस्ड इन एसएचआरएम. देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द impact of globalization on HR. So this is we had discussed in today's lecture. So this is all for today and thank you. Have a nice day.